जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है, हमारी सुनने की शक्ति कम होती जाती है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि आपके क्या कानों की उम्र आपकी उम्र के बराबर है? इसे सुनिए। जिस पॉइंट पे आपको सुनना बंद हो गया, वही आपके कानों की उम्र है। तो क्या आपके कानों की उम्र आपकी एक्चुअल उम्र के बराबर है? कमेंट करके बताइए, क्योंकि